नमस्ते। आज जो हम आपको नुस्खा बता रहे हैं ये बहुत अच्छा और कीमती नुस्खा है। ये है गिलोर काठी। गिलोर भी बोला जाता है और गिलो भी बोला जाता है इसको। ये 10 ग्राम की मात्रा में हमने गिलो ले ली। इसको हमने क्या करना है, 1 लीटर पानी में रात को भिगो कर रखनी है और उसे पूरी रात भीगने देना है और सुबह को उसको निकाल कर हमने उसको उबालना है। उसको अच्छे तरीके से उबाल कर उसमें से 200 ml पानी बचे, उसमें थोड़ा सा मीठे के लिए गुड़ डालकर सुबह को, दोपहर को, शाम को वो पीना है। वो किस मर्ज़ के लिए वो मैं आपको बताता हूँ। वो पुराने से पुरानी खांसी, दायमी नज़ला, गले की खराश, गले में सूजन हो, गले में दर्द होता हो या टाइफाइड हो, तो इसमें ये बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट नुस्खा है। इसे आपने 5 से 6 दिन इस्तेमाल करना है। आपको 2 दिन में ही पता चल जाएगा कि आपकी तबीयत कितनी ठीक हो गई है। ये पुराने वेदों, क्योंकि आपको पता है पुराने दौर में ये एलोपैथिक मेडिसिन नहीं होती थी, तो हर कोई यही यूज़ करता था और ये बहुत अच्छी और इम्पोर्टेंट और बहुत महत्वपूर्ण नुस्खा है। इसको आप अपने घर में इस्तेमाल करके देखें, फिर इसका रिज़ल्ट देखें कितना फ़ायदा होता है आपको। ये आपको हर पंसारी की दुकान पर आराम से मिल जाएगी। ये बहुत कीमती और अच्छा नुस्खा है और ये चीज़ें आपको हर पंसार की दुकान पर अवेलेबल मिलेंगी। इससे आपकी पुराने से पुरानी खांसी, पुराने से पुराना जुकाम और भी जो भी गले की कोई भी तकलीफ़ हो तो वो इससे ठीक हो जाएगी। इसको आपने 1 लीटर पानी में भिगो कर रखना है और रात को भिगा रहे, सुबह को उबाल कर उसमें 200 ml पानी बचे, उसमें थोड़ा सा गुड़ डालकर, मीठे के तौर पर गुड़ डालकर उसी 200 ml को सुबह को, दोपहर को और शाम को उसके 3 भाग कर देने हैं। फिर रात को फिर दोबारा और 10 ग्राम गिलो लेके फिर पानी में भिगोनी है। ये आप लगातार 5 से 6 दिन करें, आपको पता चल जाएगा कि इसका क्या रिज़ल्ट है। ये बहुत अच्छे से अच्छा नुस्खा है। आप प्लीज़ आप इसको इस्तेमाल करें और आप अपने रिश्तेदारों और दोस्तों और जिनको तकलीफ़ है उनको बताएं। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और लाइक करें, कमेंट्स दें, शेयर करें। और कोई समस्या है तो आप कमेंट्स में हमें बताएं ताकि हम आपकी उन समस्या का समाधान के लिए कोई अच्छा वीडियो डाल सकें। और भी कोई तकलीफ़ हो तो आप हमसे संपर्क के लिए कमेंट्स में मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।